क्या बोलेगी दोस्तों, डमरू लेकर जा। देखिए हम त्रिपुरा आए हुए हैं। ये सुंदर वादियाँ, सुंदर नज़ारे। बहुत बढ़िया। ये टीम के सदस्य बैठे हुए हैं। क्या बोलेगी, क्या बोलेगी? बोले बोले हर हर महादेव, हर महादेव। क्या कहिए? हर हर महादेव। के ऊपर बादल देखिए बॉस, मौसम बढ़िया है। बहुत अच्छा मौसम हो रहा है, बड़ा सुंदर नजारा। हर हर महादेव, हर हर महादेव। वाह बोले, वाह भोलेनाथ। क्या बोलेगी? आज काले मौसम है, काले बादल छा रहे हैं, प्रकृति भरपूर है। त्रिपुरा का बहुत अच्छा आनंद आ रहा है। हाँ घुमाऊंगा, बता दें। ये बात जय बोलेगी, जय बोलेगी, जय बोलेगी, जय बोलेगी। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। बम बम बोले, बम बम भोलेनाथ, बम बम बोले। हर हर महादेव। क्या बोलेगी? बम बम करेगा।